हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो गाइस, हम लोग आज करने वाले हैं लॉन्ग पंजाब का अनबॉक्सिंग। जो गाइस देख सकते हो, हम लोग इसको मंगाए हुए हैं ग्लोब वेबसाइट से। तो गाइस वहाँ का प्रोडक्ट अच्छा आता है। हम लोग वहाँ से डेबी कलर वगैरह मंगाते हैं और भी एला वगैरह बहुत चीज़ आता है, मतलब में और मंगाते हैं हम वहाँ से। अच्छा प्रोडक्ट मिलता है वहाँ से। तो गाइस अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं, गाड़ी में फिट करते हैं, साउंड कैसे रहती है। अब ऐसा कुछ नहीं होता, किसी और का भेज देता है, वो खुद का कंपनी रखता है और खुद का ये इतना उसका प्रमोशन करेगा, पैसा नहीं दिया 1 रुपया। नहीं है, बस लगाने गाड़ी में जब लगाएंगे तब रिव्यू आ गया ना। अभी क्या है, तो बस देख सकते हैं। पैकेजिंग तो बहुत तगड़ा लग रहा है मेरे को। शकल क्या दिखाया तू? ऐसे पतला मुंह वाला बना लॉन्ग पंजाब है, जो कि बहुत ज़्यादा ये चुभने वाला साउंड होता है। नहीं भाई, डब्बा रहने दो भाई, इसका डब्बा। हाँ, ये फाड़ दे, कोई दिक्कत नहीं। इसको ले आना घर पट फोड़ना वीडियो में। अरे पचकने वाला चीज़ है ना, चौड़ा है रही तो गाइस वो लगाने का फिट्स वगैरह। और ये लॉन्ग पंजाब इसका खुलने वाला करेगा। कुछ है ये ड्रग्स पाउडर क्या अंदर डालना होगा। ये स्मगलिंग, ये ड्रग्स का जो कि कंपनी क्लेम नहीं कंपनी पुणे में नहीं क्लेम नहीं करती है ना, उसके लिए किसी पर पुणे नहीं मैं सुन हम लोग मतलब वाला लॉन्ग पंजाब यहाँ नहीं मिलता है। स्मगलिंग गाइस देख सकते हैं ये। तो गाइस ये देखिए लॉन्ग पंजाब ला भाई, ला गिरा मत गाइस। ये देखिए लॉन्ग पंजाब, जो कि सही से आपको दिख रहा होगा, पतला मुंह वाला गाइस। काट देंगे ना भाई, और जो कि यहाँ पे मिल नहीं रहा था, जो कि मेरे को ऑनलाइन मंगाना पड़ा। और काफ़ी लाउड होता है। कल बैंड पाइप, किसी बैंड पाइप लगने वाला इसमें, साउंड सुनने वाले हैं। और पतले मुँह वाली लॉन्ग पंजाब लग चुकी है, देख पा रहे हो आप, पतले मुँह वाली है। और कितना ज़्यादा लाउड रहने वाला है वो हम लोग चेक करने वाले हैं। सी बैंड पाइप देखते हैं कैसा साउंड रह रहा है इसका नॉर्मल, और फिर थम सुनने वाले हैं। और इसका और भी चलते वक्त कैसा साउंड रहने वाला है, कितना आरपीएम कितना साउंड है वो भी चेक कर लेते हैं हम लोग। पहले इसका नॉर्मल साउंड सुनते हैं। इसका मे भी सेल्फ ना काम करे, अभी किक मारने पड़ेंगे अपने को। कैसा साउंड रहता है, मतलब बहुत ही हाई आवाज़ है। रैप करते हैं और देखते हैं कैसा साउंड रहता है। चलते वो साउंड सुन रहे हैं ना थोड़ा। चलते वो साउंड देखते हैं। चलते गाइस, घिसते हैं और देखते हैं इसका आवाज़ कैसी दे रही है। ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा लाउड होगी, देखते हैं, चेक करते हैं कितना आवाज़ करती है। स्लो तो आप लोग स्लो में जितना भी आवाज़ था आप लोग सुन ही चुके हो। चलते हाँ ऐसे ही ठीक है, ठीक है।
कैसा साउंड रहता है खींचने पे। और बैक फायर तो खैर बोलना क्या है, बहुत ज़्यादा लाउड रहता है। साउंड इसका बहुत प्यारा है, पतला मुँह बोल लगा। लोग का अंदाज़ा लग चुका होगा कि कितनी ज़्यादा लाउड रहती है पतले मुँह वाली लॉन्ग पंजाब बैंड फाइव। इसका बैक फायर गाइस बहुत ज़्यादा लाउड रहती है, मतलब मानो कि नहीं फायर बटन से करते हैं वैसा साउंड रहती है इसका, बहुत ज़्यादा लाउड रहती है। बड़े मुँह वाले भी मतलब अच्छी रहती है, बट ये ज़्यादा लाउड है, चुभने वाला साउंड होता है एक्चुअली में। देख रहे हो उधर कुछ और चल रहा है उधर, और यहाँ हम रिव्यू दे रहे हैं।